गांव के एक कोने में पुराने बरगद के पेड़ के नीचे एक छोटा सा ठेला खड़ा रहता था। ठेले के ऊपर नीली तिरपाल लगी थी, जिस पर बारिश की बूंदें टपक टपक कर मधुर संगीत सा बजाती थीं। ये ठेला था रामू चाय वाले का। रामू उम्र में बहुत बड़ा नहीं था, लेकिन उसका दिल बहुत बड़ा था। उसके हाथों की बनी चाय और पकौड़े गांव में मशहूर थे। सुबह से ही लोग उसके ठेले पर आकर कहते, रामू भाई, तुम्हारी अदरक वाली चाय पीकर तो सारी थकान मिट जाती है। दोपहर ढले, जैसे ही पहली बूंद जमीन पर गिरी, मिट्टी की भीनी भीनी खुशबू उठी। बच्चे खुशी से दौड़ते हुए बोले, बारिश बारिश। चारों ओर धुंध सी छा गई। छतों से पानी बहने लगा, गलियां तालाब जैसी बन गईं। लोग घरों में लेकिन रामू ने तिरपाल कसकर बांधी और कढ़ाई में तेल डाल दिया। गरम तेल में जैसे ही प्याज के पकौड़े डाले गए, छन्न की आवाज हुई और खुशबू चारों ओर फैल गई। 5-6 छोटे बच्चे भीगते भीगते ठेले पर पहुंचे। उनके बाल पानी से भीगे थे, कपड़े चिपके हुए थे। रामू काका, जल्दी पकौड़े दो ना, बच्चों ने शोर मचाया। रामू हंसते हुए बोला, अरे धैर्य रखो, गर्मा गर्म पकौड़े आ रहे हैं। बारिश का मजा धीरे धीरे लेना चाहिए। बच्चे हंसते खिलखिलाते रहे और ठेले के नीचे खड़े होकर हाथ फैलाकर बारिश की बूंदें पकड़ने लगे। उसी समय पास के कुछ मजदूर जो सड़क बनाने का काम कर रहे थे, वहां आ पहुंचे। उनके कपड़े भीग चुके थे और शरीर कांप रहा था। रामू ने तुरंत मिट्टी के कुल्हड़ निकाले और गरम गरम चाय डालकर उनके हाथ में थमा दी। लो भैया, पी लो, ठंड मिट जाएगी। एक मजदूर ने पहला घूंट लेते ही कहा, वाह रामू, तुम्हारी चाय तो सर्दी को भी भगा दे। थोड़ी देर बाद लाठी टेकती एक बूढ़ी दादी आईं। वे बहुत कमजोर और ठंडी हवा से कांप रही थीं। रामू ने उन्हें देखते ही अदरक और तुलसी वाली चाय अलग से बनाई और पकौड़ों की प्लेट रख दी। दादी ने कांपते हाथों से कप उठाया, एक घूंट लिया और बोली, बेटा, तू सिर्फ पकौड़े नहीं तलता, तू दिल भी गर्म करता है। रामू की आंखों में चमक आ गई। उसे लगा उसकी मेहनत सफल हो गई। धीरे धीरे ठेले के पास भीड़ जुट गई। कोई दोस्तों के साथ मजाक कर रहा था, कोई गाना गुनगुना रहा था। चूल्हे की आंच, पकौड़ों की खुशबू और चाय की भाप ने ऐसा माहौल बना दिया मानो यह बरसाती शाम एक त्योहार हो। लोग कहते, रामू की चाय पीकर तो थकान मिट जाती है। उसी बीच स्कूल से लौटते कुछ गरीब बच्चे ठेले के पास खड़े हो गए। उनकी आंखों में पकौड़ों की इच्छा साफ झलक रही थी, लेकिन जेब खाली थी। रामू ने मुस्कुराकर कहा, आओ बच्चों, आज तुम्हें पैसे देने की जरूरत नहीं। बरसात में पकौड़े सबके लिए हैं। बच्चे खुशी से उछल पड़े। उन्होंने पकौड़े खाए और बोले, रामू काका सबसे अच्छे हैं। बारिश तेज हो गई, लेकिन ठेले के नीचे सब लोग एक दूसरे को जगह देकर खड़े हो गए। किसी ने अपने पकौड़े का टुकड़ा दूसरे को दिया, किसी ने चाय का घूंट शेयर किया। बरसात, ठंड और भूख सब भूलकर लोग हंसते बोलते रहे, मानो यह ठेला पूरे गांव को एक परिवार में बांध रहा हो। जब रात ढली और बारिश थमी, लोग अपने अपने घर लौट गए। ठेले के पास सन्नाटा छा गया। रामू ने आसमान की ओर देखा, टपकते बादलों को देखा और मुस्कुराया। उसने सोचा, मैं भले ही गरीब हूँ, लेकिन मेरी चाय और पकौड़े लोगों के चेहरे पर मुस्कान लाते हैं। यही मेरी असली दौलत है।